हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने टेक्नो पोवा 5 प्रो एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन में कॉल करते हैं तो कॉल करते समय आवाज़ नहीं आती है। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जब भी हम अपने फ़ोन में जो है ना कॉल करते हैं तो इससे जो है ना आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहले फ़ोन का ये जो है ना फाइल का ऐप होता है, गूगल फाइल का ये ऐप होता है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन होता है, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे की साइड एक ऑप्शन मिलेगा ये वाला एंड्रॉइड सिस्टम के ठीक सामने आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। आपका ये पेज ओपन होता है, इसमें ऐप इन्फो पे टैप करना है। इसके अंदर आपको स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। अब आपको बैक पेज पे जाना है, ठीक है ना। तो आपको एंड्रॉइड सिस्टम के ठीक नीचे आपको एंड्रॉइड सिस्टम वेब व्यू का भी ऑप्शन मिलता है, इसके ठीक सामने थ्री डॉट पे टैप करना है। ये पेज ओपन होता है, इसमें आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है। इसके अंदर भी आपको स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक काम करना है कि आपके जो है ना मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट जरूर कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके फोन का जो ऊपर वाला ये जो स्पीकर होता है ना छोटा सा, जहाँ पर आप कान लगाते हैं, इसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना। होता है कि इसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण जो है कॉल के समय जो है ना आवाज नहीं आती है, ठीक है ना। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ऑप्शन होता है सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अगला काम करना है क्या, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन होता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन दोबारा टैप करेंगे तो इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन में जो कॉल के समय आवाज नहीं आती है, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपकी प्रॉब्लम जो है ना सॉल्व हो जाएगी।